गाइस इसका उपयोग आप लोग घर में साफ सफाई के लिए कर सकते हैं इजीली। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को गाइस आज हम लोग वैक्यूम क्लीनर बनाएंगे इस बोतल के सहायता से। और वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। गाइस इसका उपयोग आप लोग घर में साफ सफाई के लिए कर सकते हैं इजीली। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक भी जरूर कीजिएगा।